हेलो दोस्तों, अगर आपको भी इन्वर्टर फ्रिज को नॉन इन्वर्टर में कन्वर्ट करना है तो आप ये 12 वोल्ट का रिले लगा सकते हैं जो इस पीसीबी के अंदर हमने लगाया है। फैन मोटर के अंदर ये रिले लगेगा जिससे नॉन इन्वर्टर कंप्रेसर ऑन और ऑफ हो जाएगा। इसकी पूरी कनेक्शन देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें।